आप सब लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन किस तरीके से चेंज करनी है। बहुत इजी स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। आइए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन किस तरीके से चेंज करनी है। नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करने के लिए हम सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद हमें काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो हमें एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड, हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हमें काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो हमें ये ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड, हम इस पर क्लिक करेंगे। 1 में 2 में जो भी आपको लगाना है इस तरीके से इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से अपना रिंगटोन चेंज करेंगे। जो भी आपको रिंगटोन चेंज करना है इस तरीके से अपना रिंगटोन चेंज कर लेंगे। इस तरीके से आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज हो जाएगी। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।